हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, हैप्पी दिवाली। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं आपको इसका ये चेक करके आपको बताऊंगा। फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं इसका डेमो चेक करके बताऊंगा। फ़िलहाल मेरे पास इसमें का जो पार्ट्स है वो सब है, और मैं केवल इसी से आपको चेक करके बताऊंगा कि ये किस तरह काम करता है। ठीक है, 1 मिनट, 1 मिनट। स्टार्ट करते हैं। वैक्यूम क्लीनर कैसे काम करता है। 1 2 3। हाँ, इसमें कागज़ के टुकड़े फंसे हुए हैं। अभी फ़िलहाल मैंने ज़्यादा ट्राई नहीं किया है, सो इसी तरह डस्ट और अब आप देखते हैं कि इसमें क्या क्या कितना है। सॉरी फ्रेंड्स, एक हाथ से काम कर रहे हैं इसलिए थोड़ा डिस्टर्ब हो रहा है। तो इसमें आप देखिए कि क्या क्या कितना है, देख सकते हैं। इसमें इसमें ये डस्ट आया है। ये बहुत छोटे डस्ट भी इसमें आसानी से आ सकते हैं। इसी प्रकार ये काम करता है। वीडियो को पॉज कर करके बनाना पड़ा ठीक से। आपको यूज़ करके भी नहीं दिखा पाया कि वैक्यूम क्लीनर किस तरह काम करता है। तो ये नेक्स्ट टाइम आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको ये ज़रूर बताऊंगा अच्छी तरह से। तो फिर से मैंने इस वैक्यूम क्लीनर को पैक कर दिया है। अब किसी और टॉपिक पर आपको वीडियो दिखाएंगे। हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाइए। हैप्पी दीपावली।